خواتین و حضرات السلام علیکم جی ایک دفعہ پھر کے ٹو شو عارف قاضی کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہے جی خواتین و حضرات میرے ساتھ تعارف کے محتاج نہیں ہیں یہ لال و گوہر جو میرے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں زاہد بھائی اس وقت جس طریقے سے انہوں نے دھن بجائی ہے کہ کبھی تو تم کو یاد آئیں گی وہ بہاریں وہ سما نہیں یاد رہتا آج کل لوگ بھول جاتے ہیں زاہد بھائی السلام علیکم بہت شکریہ آپ نے ہمیں یاد کرایا اور جمی کو میں ہمیشہ سوشل میڈیا پہ دیکھتا ہوں ہیز لائک اے گینگو یہ ماشاءاللہ امیگو ٹائپ ان کی پریزنٹیشن ہوتی ہے اور یہ جس وقت مختلف بڑے بڑے سنگرز کے ساتھ ڈھولک کی تھاپ کے اوپر ہلکی سی کڑنگار کرتے ہیں تو مزہ آ جاتا ہے جی جمی بھائی کیسے ہیں آپ خیریت سے ہیں اینڈ ون اینڈ اونلی مہر انجم جو کسی تعارف کی محتاج نہیں ہے بہت سریلا گاتی ہیں بہت زبردست گاتی ہیں اور جو یہ گاتی ہیں وہ امر ہو جاتا ہے مہر السلام علیکم وعلیکم السلام کیسی ہیں آپ ٹھیک ٹھاک بہت سے گلوکاروں کو ہم نے سنا لیکن جب آپ نے گایا وہ دل میں اتر گیا ریلی مینز اے لاٹ سچ اے ہیوج کمپلیمنٹ تھینک یو جی اور ماسی مقفیدن کسی تعارف کی محتاج نہیں ہے ماسی مقفیدن جس گھر میں جس محلے میں جس چھم میں جس گوانڈ میں ہوتی ہیں وہاں بس ہر وقت آپریشن شروع ہوتا ہے گال سن جی اور زلیخا تیرے آتے بغام پہ جائے ہوا کس نے اوہ زلیخا ہاں کیا آتی اوہ آتی کے میرے پترے دا تھری پی سوٹ کھڑے دا سموڑ دا ہی نہیں یہ گل کرنی چوگی ایسی تو آتے کے کھڑے لے کر ہاں نہیں مطلب پروگرام تو بعد کار چھوڑ دے خیر پروڈیوسر کار چھوڑ سی کوئی گل نہیں تے او ٹھیک ہو تسا ہاں ٹھیک ٹھاک اللہ دا شکر ہے اور جناب آج میں جس شخص کو دیکھ رہا ہوں یہ شخص کم اور بڑا بیر کی بس زیادہ نظر آ رہی ہے جھومر پراندے لیریں اس کے ساتھ لگی ہوئی ہیں پتہ نہیں آج یہ کیا اور فخر کتنا محسوس کر رہا ہے یہ شخص یار بھائی صافی بھائی یہ کیا بن کے آ گئے ہیں یار آج مہر کے حوالے سے آپ نے زیادہ بات نہیں کی نہیں آپ ادھر آئے ذرا یار یہ آپ کیا بنے ہوئے کیا بنے ہوئے ہیں یہ کیا ہے یہ اتنے پھول بوٹے اور یہ بیچ میں تم تو ایسے پکڑ کے مجھے لے کے جا رہے جیسے پولیو کے قطرے پہلوانے ہیں مجھے تم ادھر آؤ جس بچے کو پہلا دو یار یہ کیا ہے یار دس از مائی سواگ یو مین زائد نوز می کہ آئی ایم وٹ آئی وانٹ I don't know what I want, but Zaid knows. Yes. یار یہ سویگ کیا ہوتا ہے سویگ اصل میں تمہاری ایج سے آگے کی چیز ہے پیچھے کی ہے بہت تم بہت آگے نکل چکے یو ڈونٹ ایون ریچ دا سویگ یار یہ کدھر آپ نے یہ واسکٹ پہن لی ہے یہ وائٹ سا کفن ٹائپ کا کفن نہیں ہے یہ ململ کا دوپٹہ ہے جو بہت عرصہ پہلے 1974 میں کسی نے سے اڑ گیا تھا اچھا یہ اڑے ہوئے دوپٹے آپ نے اکٹھے کیے ہوئے یس میں ایک زندہ مزار ہوں محبت محبت کا یار اچھا اب یہ دس از مائی سویگ سویگ یعنی یہ آپ نے ایک ٹریڈیشن ڈریس پہنا ہوا ہے یس اس طرح کتنا اچھا لگتا ہے مجھ سے ایسے گفتگو کرو لائک اے جینٹل مین آئی لائک دس پھٹا ہوا تو نہیں لگ رہا کہیں سے نہیں ٹھیک ہے یار بیٹھے آپ آپ نے ہمیشہ مجھے جو ہے نا خفت کا مظاہرہ میں ہمیشہ خفت ہوئی آپ کی وجہ سے عفت ہوتی ہے بیٹھے آپ بیٹھے یہ عجیب سا ڈریس پہن کے آگے کوئی کمبینیشن نہیں یار کمبینیشن کیا کمبینیشن نہیں ہے بس نا ٹھیک ہے نا کیا کروں اتار کے آج ہم کپڑے عجیب باتیں کرتے ہیں یار اتنا خرچہ کیا میں نے ماسی کے پا کے آ رہے ہیں پھر کیا رکھی کیا ڈائپر عجیب باتیں کر رہے ہو یار کے پا کے آ گیا یہ میں پہن کے کپڑے آیا ہوں اس کے گھوٹا کناری دیکھو لک ایٹ دس گولڈن کلر اٹ سمبولک اٹ از اے سمبولک کلر یہ ایک نئے سورج کے طلوع ہونے کا منظر ہے اچھا یار بیٹھے ہیں آپ بس میں اگر میں ایک بڑا اینکر نہ ہوتا تو میں کبھی آپ کے ساتھ اس طرح بات نہ کرتا کیڑا اینکر کیوں کیڑا اینکر یہ کارڈ دینا یار تم اب تو یہ ذہن میں ڈالو کہ شو تمہارے نام سے نہیں ہے تمہارے نام میں ایک نام مل گیا ہے ناؤ آئی ڈونٹ کیئر اینڈ آئی ڈیم کیئر اباؤٹ یو کیونکہ اب تمہارے ساتھ اوپر آ گیا کے ٹو پہلے سمجھتا رہا ہوں کہ تم خود خرچہ کرتے ہو
अब पता लगे तुम्हारा तो इसमें कोई लेना देना नहीं है, बस आते और जाते। अच्छा यार बैठ जाए, इतनी ज्यादा आपको वाइट किस्म की बातें नहीं करनी चाहिए, बैठे आप। ओके थैंक यू। मासी तुसने सर समझाया करो, ये जड़ी इस किस्म की गल्ला करदा ना बिल्कुल ठीक नहीं। अब मैं ते जड़ा सच बोल दे उसी नाल आ, ये अच्छा। तो अपनी पार्टी की है हमारी। वाह वाह, ये आज तो तुसा इतना अच्छा लगना शुरू हो गया। जाहिर है सच बोल दे ना। सच बोलता हूं मैं, हम तो मिलके फितने करते रहे, अपना मतलब मसले हल करते रहे। आज तो मैं बड़ा परेशान हो गया हूं कि मासी मकफीदन और साफी का कॉम्बो हो गया। ये कॉम्बो तो अभी तो जंबो हमारा गायब है, वो सुल्तान राई उसका नहीं पता किधर गया हमारा, वो उसकी जगह पता नहीं। मैंने आज एक ऐसी हस्ती को दावत दी है, मैं खलाबाट चौक पे जा रहा था, एक चौकी बनी हुई थी, एक मर्द आहन एक मर्द मुजाहिद वहां मुझे खड़ा नजर आया और मैं उसको देखता रहा कि वो कितनी मुस्तादी के साथ अपनी ड्यूटी कर रहा था। उस शख्स को मैंने देखा, बारिश बहुत ज्यादा हो रही थी, मैं गाड़ी में बैठा हुआ था, पुलिस की वर्दी में वो शख्स खड़ा था एक घंटे से तकरीबन एक टांग पर। मैं यकीन कीजिए मेरी आंखों में आंसू आते आते रुक गए कि ऐसे फर्ज शनास लोग भी हैं जो अपनी ड्यूटी से इतना प्यार करते हैं। वाह वाह क्या बात। ऐसे लोगों के लिए मैं कहता हूं कि हमारे दिल और सीने में बहुत जगह होनी चाहिए। जगह ही है, पूरी कौम में सिर्फ जगह देते हो ऐसे लोगों को, कुछ मतलब माली बुलाया मैंने, चमक पट्टी बुलाया मैंने साफी साहब, आज उस शख्स को इस प्रोग्राम की जीनत बनाने लगा होगा। ये कहीं तो नहीं आंदा पुलिस वाले की गाल की थी? नहीं है, बड़े बड़े हीरे। मैंने उसको बुलाया, मैंने उसके आगे हाथ जोड़ के कहा कि ऐ शख्स, ऐ अजीम इंसान, तुमने इस प्रोग्राम में आना है। हीरा ढूंढा तुमने? हीरा बस हीरा, हीरा मैं तो कहूंगा हीरे को आपने ढूंढा है, आपने तो गुदड़ी में से लाल निकाल ली है। बस मैं, मेरा काम यही है। क्या नालों में से मैं लाल निकालता? लाल लाल गुदड़ी में से लाल, वही वही करता हूं मैं। नाले में तो जनाब इस्तकबाल कीजिएगा, एक फर्शनास पुलिस ऑफिसर हैं जी, मैं उनका नाम आपके सामने जब पेश करूंगा तो आपने परेशान नहीं होना है क्योंकि इस वक्त मैं नाम भूल रहा हूं, लेकिन कोई बात नहीं। पीछे ऐसे दे रहे हो जैसे सांप निकालने लगे हो, बड़ा खतरनाक। जनाब ख्वातीन और हज़रात, गुलशाद सदा पुलिस ऑफिसर। आइए सर, आइए सर, जबरदस्त आइए। भाई ज्यादा ना बजाएं क्योंकि ये काफी देर करना मुश्किल हो जाएगा वो। अच्छा अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम गुलशाद सिदा साहब, सबसे पहले तो आपसे कोई सबसे पहले को गलती हो गई है? नहीं, ये भाई कोई और है। नहीं नहीं, ये गुलशाद सिदा, आपने कहा था हीरा है। हीरा है ये पे कौन है? नहीं रंग पे ना जाइएगा मासी, रंगी होती ना जुलियो, ये अपनी मऊ प्यो दे शहजादा पुत्र है, एक घंटा चौक ही खलता रहे और एक टंगा दिखलता रहे, सिर्फ हूँ एक चीज का थोड़ा, एक मिनट जी, सिर्फ एक चीज मुझे समझ नहीं आ रही, वालदैन ने नाम जब आपका गुलशाद सिदा रखा है तो सिदा तो कुछ भी नहीं है आप में। क्यों सिदा नहीं है? हाथ मेरे सीधे, गर्दन मेरी सीधी, पाँव मेरे सीधे, मैं आप सिदा। ठीक है ठीक है, बस पेट थोड़ा जा बाहर है ते गर्दन थोड़ी जी डिगी है। खैर गुलशाद साहब अल्लाह खुश रखे ने, बहुत तो साढ़े अंदर लचक है, बहुत लचक है माशाल्लाह। पुलिस जो वही लोग पढ़ती है जिनका जो है जिनके अंदर लचक होती है। लचक होती है सर। सर आप तशरीफ रखेंगे, आज आप हमारे मेहमान हैं, मैं दुनिया को दिखा दूंगा, मैं दुनिया को बता दूंगा। देख लिया दुनिया ने इनकी लचक, जैसे ये एंटर हुए और इन्होंने जो लचक दिखाई इनकी लचक बह गई सारी वर्दी में। नहीं ये मुझको ये बताए जी जी, गुलशाद सिद्धा जिस कम सारे होते हैं फुट पुटे, हाँ जी, तो इसको जो आपने बुलाया है ये इन लोगों की ये जोड़ा, ये तो वही है ना जोड़ा साफी साहब है, और पीले पीले लखन, इसने पेन भी पीला, इसने कागज भी पीले, ये खुद भी पीला, बहुत बहुत कुछ पीला है आप। देखो बात सुनो,
ये जो आप आए हो यूनिफॉर्म के साथ जिस तरह आपने इधर ठुमके लगाए हैं यार, मैं तो दिल आपसे सर बैठे ना मेरे मेहमान, आप जिंदा दिल है सर, मैंने तो आपको देख के मेरा दिल करता था मैं आपको सलूट करूं सर, सलूट करूं, सलूट करो ना सर, ये सलूट है सर। वेरी गुड। लेकिन आप ये बताएं ये तो जितना भी प्रोग्राम है जी, ये इसको किसने ऑर्गेनाइज किया है? आसिफ अयूब एचआर डिपार्टमेंट ने। अच्छा, मैंने किया है सर, और किसने किया? मैं हूं, मैं इसको, मैं इस प्रोग्राम को ऑर्गेनाइज करता हूं सर। अच्छा, इस तरह नहीं होता है, आपका नाम जो है वो ऑर्गेनाइजर तो नहीं ठीक होगा, डीपी रखता हूँ, डीपी साहब जरा बुरा हो जाएगा ना। ना बट ठीक है, डीपी साहब मैं ऐसा लगता है जिस तरह मेरे एसएसपी अगर सामने मेरे खलता है। अच्छा सर, चले आप बैठे तो सही। नहीं मैं जरा तारुफ कर लूँ। नहीं मैं आप इधर ये सर, बच्ची डर जाएगी। इस आदमी को मैंने उस जड़े रात को चौक में कुछ दो चोर भाग रहे थे जी, इसी तरह से जातक में तक है सर। इस तरह नहीं, इस तरह ना करया करो ना, वास्ते साडा इतना बड़ा म्यूजिशियन है आप उधर तो पीछे कौन है? पीछे मेरी बेबी बैठी, पीछे कौन है? तो पीछे कौन है? पीछे सर ढोलक थे जिमी, जिमी आओ। कुड़ी कौन है? कुड़ी तो संदी सखी भैन है, बैठो उधर, आओ इधर आओ ना, इधर मेरी तो कोई भैन नहीं, आओ ना इधर आओ। आपने इनकी फरसनासी के किस्से न सुनाए होते ना तो यकीन जाने मैं बैठना भी गवारा न करता, लेकिन आपने जिस तरह बताया कि एक हीरा इंसान है, हीरा है सर, ड्यूटी के हवाले से। खामोश, कानून की आंखों में आंखें डाल के बात करते हो, बदतमीज आदमी। मैं तो ऐन के डाली हुई है। याद करो जिस दिन कानून, अभी तो खैर सोया हुआ है, जिस दिन जाग गया फिर तुसी न सो तो सने पैर न उसन, क्योंकि उन पास कानून दे पैर नहीं, फिर तो सब। अच्छा सर, मेरी गल सुनो, आस्ता बोलो नहीं तो मैं खंदोई सुबह हो गए इधर पे फुस मार रहा हूं। इसमें कुछ भी नहीं है, सो है अपना खाने ना, उधर बैठो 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 ना सर, भाई बिठाए ना प्लीज, मुझे उधर बिठाए ना। ख्वातीन हजरात, अपना डीपी साहब, मैंने आपको इनकी फरशनासी का जो किस्सा सुनाया था, मैं चाहूंगा कि मैं उनसे, यार इनसे पूछ लें इनके फरशनासी का किस्सा, उधर बैठ के सुनाएंगे ना आपने, हमने डिसाइड यही किया। वो मैं मेहमान है, उधर बैठो। बुरा लग रहा है, अब आप आ जाएं, आ जाएं इधर आ जाएं, शाबाश, इधर आ जाएं। बुरा लग रहा है ना, अब एक हद तक हम तो बुरा तो लगेगा, ऐसे लोग तुसी बिठा सो तो बुरा तो लगेगा। बैठे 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 प्लीज, कानून का नुकसान कर दिया है। बैठे सर, इससे ज्यादा क्या नुकसान होगा? ए मासी तू कौन है? कार जुड़ के रोटियां पड़ा ये तो के बैठ के करनी है। अब बे वा पिटा, कार जुड़ के रोटियां मिला तंदूर से ला, रोटियां ही खाने दे पेई रहंदी है ना, इसे सहन दियो। अब सहनियां चंगी तरह चौके पे खलता रहंदा है। एक फकीर ते नहीं पुलिस वाला है जो आ को जरा थोड़ा जमा सी, ऐसा कड़ा काम का आज जितनी तरीफां तो कीतियां, मैं है पता नहीं कड़ा आला अफसर आ रहे है। ओ सर, कौन आंदा है पूरे इलाके दे मैं बादशाह आया सर। सर तुसी गल गल ते ना उठा करो ना, बहु इधर ना ना, बे गलत गल कर दे ना, नूरानी सुते है ने, बहु उधर अल्लाह सा जगावे। अच्छा कोदिन रात, मैं जल्दी से ये किस्सा पूछ लूं, फिर मेरी अगली मेहमान रियासत आजाद हो जम्मू कश्मीर से आई हुई हैं, मैं उनको बुलाना चाह रहा था। बुलाओ। नहीं मैं पहले जल्दी से ये किस्सा सुन के फिर मैं महर से इसको अच्छा चलो सुन लो, इसकी फरशनासी दसो। अच्छा आप इतनी देर उस चौक में खड़े रहे, मैं उस गाड़ी में, एक हल्की हल्की बारिश हो रही थी, ठंड का मौसम था, क्या कर रहे थे? हल्की हल्की बारिश उधर खड़े, तुम क्या कर रहे थे? जाए इनकी ड्यूटी उधर तो बंदा ना बंदे की। यार जब मेरी तारीफ की बात हो तो आप चुप करके नहीं बैठते हो? ये उन्होंने दिल से की दी है, चुप करके बैठो। अच्छा सुनासी का किस्सा हो रहा है, चलिए करो। मैं वहां से मैं एक शीशा नहीं उतार सकता था, कितनी सर्दी थी ख्वातीन हजरात, ये शख्स उस सर्दी में खड़ा था, एक टांग पर इस तरीके से खड़ा था, मैं देखता रहा, मेरा कलेजा मुंह को आ रहा था, मैंने कलेजे को फिर अंदर किया कि नहीं मुंह को नहीं आना। तो आप बताएं, आपने वो मुझे अब पक्का हो गया है जो तुम बता रहे हो, तुम्हें उल्टी आ रही थी और तुम मेरी बात पक्की हो गई, ये एक ऐसी जगह थी जहां तुम छुप के गए हुए थे। मैं जीटी रोड के ऊपर, तो कलेजा मुंह को उल्टी हो तो आता है। अच्छा सर, कर क्या रहे थे आप? पहली बात तो यह है जी, अपना डीपी साहब, मैंने कदे गुरूर नहीं किया, खुदा की कसम कदे जिंदगी ते बिल्कुल नहीं करना, करना भी नहीं, लोग बटे मार सने नहीं बटे भी इसी से बटे बड़े संसार का छोटे। दूसरी गल है कि जिड़ी तुसा गल कीती है ना, तारीफ कीती है, बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू। ओ सर ते गल है कि कोई सुनदा ते नहीं है? नहीं नहीं सर, ये सारे डोरे बैठे हैं जी, किसी को 100 दा नोट टे गया तो उस ते मैं पैर रखया था। अवा पिटिया ओ सोए दा नोट ते मेरा टठाया ओ फरत, इसे चाह के बाहर छोड़ो।
हां चलो आओ मेरे को तारीफ इस करे के की कर रहे यार तुम तो कह रहे थे हीरा है हीरे गंदे भी होते हैं ना नहीं गंदा हीरा है अब बैठे आप बीबी साहब देखो ना जी 100 रुपए के नोट के ऊपर यानी 100 रुपया पड़ा था उसके ऊपर आप पांव रखे हुए 1 घंटे से खड़े थे मैं समझ रहा आप ड्यूटी दे रहे हैं 100 रुपए दे दो टमाटर आने न कर बस अब मेरा नोट टटे ताई मैं ढूंढ के आवे ते मैं नहीं आखा तू इसा हीरे हीरे बनाना है कोले काला देखो ना जी आप मेरे मकसद को तो समझो ना जी देखें बात इस तरह से एक तो बारिश हो रही थी ऊपर से 100 का नोट वो अगर सिज जाता तो फिर उसका फायदा क्या था उसके ऊपर मैंने पैर रखा और फिर अल्लाह को आज़र नाज़र जानकर मैंने उसको उठाया नहीं है मैं भाई किसी छतरी दिया पुत्रा तू उस उते के मतलब छतरी रखी दी ऐसी मतलब देखे तो सही बात क्या कर रहे हैं आप मेरे सारी जितनी मैंने तारीफ की प्रोड्यूसर साहब उसको शिफ्ट डिलीट करें रिसाइकल बिन में भी नहीं होनी चाहिए नहीं नहीं क्या मतलब ख्वातीन हज़रात मेहर से गाना सुनेंगे कभी तो तुमको याद आएंगी वो बहारें और वो 100 का नोट समा Thank you.
Excellent, excellent. उठिए सर. जब तुम्हारी टांगों में इतना. Don't touch me, don't touch me. कानून को मत उठाओ, कानून आपे उठती. बैठे सर, बैठे बैठे. बहुत कमज़ोर. Thank you. टांगों वाले. DP साहब. वापस आएंगे कहीं पर मत जाइए. आप देख रहे हैं K2 शो आरिफ काजी के साथ. शो आरिफ काजी के साथ जनाब आप देख रहे हैं. एक दफा फिर आपको हम कहते हैं वेलकम, खुशामदीद जी. हमने अभी अपने मेहमानों को बुलाना है. इससे पहले कि हम मेहमानों को बुलाएं, क्यों आप ये मुस्कुरा क्यों रहे? क्या मैं बात जो है, मेहर ने जो है ना, व्हाट अ ट्रेमेंडस सॉन्ग, क्या खूबसूरत नगमा इन्होंने सुनाया है. माशाल्लाह आवाज बहुत अच्छी, बहुत खूब. यकीन करें मुझे वो एक शेर याद आ गया. एक शायर है विलियम का एक स्टेंजा याद आ गया इस मौके के ऊपर. बहुत मशहूर है विलियम एस एच. खैर विलियम बुक्स भी लिखी हैं. राइटर बहुत बड़े राइटर हैं ये यूरोप के. दैट्स व्हाई बेबी आई लाइक यू, यू आर अ वेरी एजुकेटेड पर्सन. उनकी साफी भाई अक्सर नॉवल भी उनके पढ़े हैं मैंने. विलियम बुक्स के विलियम ने नॉवल तो वैसे लिखा नहीं है कोई, खाली एक स्टेंजा लिखा था तो सुना देता हूँ मेहर के लिए. चले आप सुना दे. तो वो उन्होंने इधर सुनाएं जी. अच्छा, आवाज जाती है तो जी. वो इतना खूबसूरत तो शायर जो है विलियम कहता है कि ओ यू ब्लैक वुमेन, ओ यू ब्लैक ब्लैक शर्ट वुमेन, ओ यू ब्लैक शर्ट वुमेन विद ब्यूटीफुल फ्लावर्स, वुमेन ब्लैक शर्ट, वेयर एवर यू लिव इन अब्रॉड वी विल ब्रिंग यू बैक इन मियांवाली. बहुत खूबसूरत. उन्हें एक जो डेप्थ है, एक ख्याल है, वो इनके जो विलियम ने ये कहा है. विलियम इसकी ट्रांसलेशन करें जरा. बस ठीक है ना. क्या क्या ये तो इंग्लिश की क्या ट्रांसलेशन करेंगे. मैं तो अंग्रेजों के लिए शेर सुनाया कि वो हमारे ओ यू ब्लैक शर्ट वुमेन ब्यूटीफुल फ्लावर्स ऑन योर शर्ट. यार हेलो यार, ये कोई बहुत ही चवल किस्म की विलियम है. विलियम केड़ा विलियम केड़ा. यार हमारे माले का पंप भी वही चलाता है पानी का. उनके साथ हमारी कमेटी भी है. कमेटी है तकरीबन 75,000 की कमेटी डाली है. मेरे साथ तीन बंदे हैं, 5,000 में 15 में हम तीन आते हैं बीच में. तो एक चौथा बंदे की जगह अगर डालते हो कमेटी में तो कहता हूँ कर लेते हैं. विलियम शेक्सपियर नहीं है, परे करो कमेटी की बात करते हैं. ओ यार ये आपने बड़ी पकड़ किस्म की बात की. कमीज तेरी काली का इंतहाई गंदा ट्रांसलेशन आपने किया यार इंग्लिश में. क्या बात कर रहे हैं आप. यू आर अ वेरी डीपी साहब, कमीज तेरी काली सोने फूलों वाली. इतना मुश्किल काम तो नहीं है. लेकिन ये कि ब्लैक यू शर्ट वेयरिंग द यार एक शायरी है यार. व्हाट इज दिस शायरी है. इतना टाइम आपने जाया कर दिया यार. कर क्या रहे हो. तुमने कौन सा बिल जमा कराना था बिजली का जो लेट हो रहे थे. तो सब मेरे चिट्ठा ना आखा करो. अल्लाह दा वास्ता ने दुनिया देख रही है ते बुरा लगदा है. चलो बुलाओ यार. बुरा लगदा तू चिट्ठा पटाके ते तुदा चिट्ठा ही आसा ना. चिट्ठा डीपी हो. चिट्ठा डीपी तू चुप होके बै. क्यों कमेटियां तो मगाल याद आई है. मीदा नाल इस कमेटियां शुरू की थी दिया ने उसको लो कहन के खा रहे बच्चन या फीसा देनिया. एक कमेटी नहीं है इस पर ही. लेकिन इसके साथ साथ जो अफसोस की बात यह है कि अभी गाने के दौरान जो हरकतें इन्होंने की हैं बहुत कमी कमीन स्टाइल की. नहीं नहीं उसका दिल चाहे उसने डांस किया. ये तो नीचे ब्लिदता रहा है. He was bleeding on the floor. यार ब्लीडिंग्स नहीं होता, ब्लड्स होते हैं. यार तू कानून को यकीन कर, तू शर्मिंदा कर रहा है. अपना डीपी साहब देखो ना जी, असल अंदर भी दिल होता है कि नहीं होता. तुसा दे असल जितना दिल होता है इतना किसी और इस नहीं होता. तुसी बड़े दिल वाले लोग हो. लेकिन मैं जो अपने आप से अफसोस भी हो रहा है सीधा जड़ा ना गुलशाद सीधा आके आज पुट हो गए. पुट दे उसी ने लाजमी गए जनाब. खातिन हजरात आज हम जिन मेहमानों को यहाँ पर बुलाने लगे हैं उनका तलक रियासत आज़ाद जम्मू और कश्मीर से है. उसका एक खूबसूरत इलाका है मुजफ्फराबाद. वहाँ की कोयल है, बड़ी खूबसूरत आवाज़ है. बड़ी छोटी उम्र में उसने गाना शुरू किया.
उनके वालिद उनके उस्ताद रहे, टीचर रहे, वो उनको सिखाते रहे और आज ये नाम पूरी दुनिया में कश्मीर का नाम, रियासत आज़ाद जम्मू कश्मीर का नाम रोशन करता है। नई नई शादी हुई है, अभी कुछ ही अरसा हुआ है, तो हमने कहा कि इस हवाले से हो गई है। हाँ हो गई है, वो कोई और बोला लेते नहीं। ये कोयल आपने पकड़ी किस तरह, इसको आपने आसमान में यार, ये मैंने एक सिंबॉलिकली कहा है, कोई कुछ ये को कबूतर बाज नहीं है यार, तुम्हें क्या है भटेरे लड़ाने वाला लगता यार, बस बाज हो गया बस, क्या है पोल्ट्री फार्म है इसका यार, अजीब बातें कर रहे हो। एक्सक्यूज मी, बस उसने सिर्फ मिसाल के तौर पर चंगा पहले केस है ना, मैं केस पे समझ रात मैं दावत देने लगा हूं कश्मीर की इस बेटी को के2 शो आरिफ काजी के साथ में। जनाब भरपूर इस्तकबाल कीजिएगा, नई नई शादी है, जिंदगी का यह नया सफर है, अल्लाह करे मौला करे ये बड़ा खूबसूरत गुजरे, रिम झिम में गुजरे। बस और ना शर्म आती है यार इस तरह अच्छा गुजरे, अच्छा लगता है इस तरह। तुम जितनी बातें करोगे मेरा हलवे तक पहुंच जाऊंगा, हीटर और खुदा करे कि आने वाला वक्त उनकी जिंदगी में वो खुशियां वो बहारें लेकर आए, कि ये आधा आधा किलो मूंगफलियां लाएं और खाएं, खत्म ही ना हो मूंगफलियां। सर्दियों में मूंगफलियां बहुत अच्छा बंदा, टीवी पे क्रिकेट का लाइव मैच हो और इफ यू आर अ वेरी गुड कपल तो मूंगफलियां खाते हुए टीवी देखना इतना अच्छा लगता है। दावत देने लगा हूं जनाब मोहम्मद वकास और बानो रहमत। इससे पहले कि हम रस्मन गुफ्तगू शुरू करें, वकास भाई इधर आइएगा हमारे पास, इधर आए, हम आपको गले लगाएं, आपको मुबारक दें। थैंक्स प्लीज बैठिए बैठिए, तशरीफ रखिए। तो सालगिरह पे होता है, ये शादी हुई हुई है इनकी, होता तो डे है ना, पैदा हो शादी हो मरे खपे यार, बस दिस इज अ डे, ये इनकी जिंदगी में आने वाली बहारों का दिन। तो बहार तो मैंने भी हैप्पी रिटर्न्स ऑफ द डे कहा है, जिस दिन वलीमा हुआ होगा उस दिन। अच्छा अच्छा ठीक है ठीक है, जिस दिन निकाह हुआ यार, आप सही कह रहे हैं, सही कह रहे हैं साफी भाई। ये जनाब के2 शो की तरफ से इस खूबसूरत कपल के लिए ये फूलों का तोहफा है, ये कबूल कीजिए और आप लोगों को शादी बहुत बहुत मुबारक हो, बहुत बहुत मुबारक हो। तशरीफ रखें जनाब। ख्वातीन हज़रात बानो हमारे साथ हैं और बानो कश्मीर की बेटी है, कश्मीर की कली है, पूरा पाकिस्तान पूरा कश्मीर नाज करता है। बानो थैंक यू वेरी मच, आप तशरीफ लेके आई। सबसे पहले आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने इतनी इज्जत दी, इतना ऑनर दिया और अपनी दुआओं में याद रखते हैं आप। के2 टीवी का बहुत बहुत शुक्रिया, आपका बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। एंड वकास बहुत बहुत मुबारक हो आपको भी, एंड थैंक यू वेरी मच आप आए। थैंक यू सो मच। अच्छा वकास को देख के लगता है ये कश्मीर से है ना? है मतलब रंग भी इस तरह चिटा चिटा, क्या क्या ना क्या चाहते यार वो, मैं ये अंदर की जहर को बाहर लाओ। रंग तो तेरा भी चिटा है, तू कश्मीर तो है जी, मेरी अम्मी कश्मीर ने ना। अल्लाह हाँ जी, और माशाल्लाह मेरे फखर है कश्मीर के, माशाल्लाह सारे फखर है। हाँ जी बस तुसी कपड़े दे चकने जो, लेकिन अल्लाह दी जात बेहतर कर सी ना, अल्लाह ना करे हम क्यों ऐसा, हम तो खुद उसके लिए लड़ने मरने के लिए तैयार हैं। अच्छा वकास इससे पहले कि मैं गुफ्तगू शुरू करूं, बानो से तो बड़ी बातें हैं जी जी, कैसे मुलाकात हो गई, कोई फैमिली की तरफ से हुआ, क्या था, किस तरह? ये कुछ लंबी चौड़ी दास्तान है। अच्छा फर्स्ट टाइम लोग विरसा का मेला था 2011 में मैं आया। अच्छा तो उसमें मैंने इनको देखे गा रही थी, बहुत ही खूबसूरत थी, उस टाइम छोटी सी थी। अच्छा, मैं भी छोटी था। अच्छा तो उस टाइम देखा तो मुझे पसंद आ गई। इतनी छोटी उम्र में आपको पसंद आ? हाँ जी हमें तो छोटी उम्र में अबू लड़कियों को देखने नहीं देते थे।
यार रस्म होती है बस क्यों रस्म होती है साफी भाई पर फिर भी तो कोने खुद रहे हमें जो देख ही किन्ना है नहीं बहुत से अबू ऐसे होते हैं वो जवानी में भी रंगीन होते हैं नहीं मेरे अबू नहीं थे नहीं वैसे ही मैंने जनरली बात कर रही अच्छा तो फिर देखा तो बातचीत शुरू हो गई हम ऐसे थोड़ी थोड़ी बातचीत शुरू की तो दो से चार साल गुजर गए इस दौरान बातचीत होती थी फोन पे बातचीत फोन पे नहीं अच्छा बस वैसे ही जब मेले में आते साल बाद मतलब आते साल के साथ मिला करते थे हाँ जी अच्छा बस थोड़ी थोड़ी बात चलती रही चलती रही चलती रही तो फिर ये कि 2015 में हमने रिश्ते की बात स्टार्ट की अच्छा हाँ जी तो फिर ये हुआ कि 2017 में हमारा रिश्ता हुआ एंगेजमेंट हुई है अच्छा और अभी 2019 में हमारी शादी हुई शादी होगी तो ये सारा इतना गैप क्यों लिया बीच में आपने बस एकदम से शादी कर ली बस नहीं असल में कुछ इनकी भी तैयारी थी अच्छा उन्होंने भी करनी थी और हमने भी तैयारी करनी थी अच्छा वकास आप बेसिकली कहाँ से हैं मैं डेरे इस्माइल खान से हूँ अच्छा आप डेरे इस्माइल खान से हैं और बानो कश्मीर से हैं मुलाकात लोक विरसा में होती है जी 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 माशाल्लाह और लोक विरसा में आप जॉब करते हैं काम करते हैं या मेरा अपना बिजनेस है हैंडीक्राफ्ट का अच्छा हैंडीक्राफ्ट हाँ जी राइट मैं ये यहीं से हूँ लिख के ले लो ये आई थी वहीं पे कुछ खरीदने आई होंगी और इन्हें उधर ही कोई कहानी शुरू की नहीं नहीं ऐसे नहीं होता ऐसे नहीं तो होता और कैसे उनको आवाज पसंद आई थी और हमारी हमारी ये हैंडीक्राफ्ट से हुआ तुम देख लो वो गई थी बानो वहां मैं 2004 से लोक विरसा में मेले में शिरकत कर रही हूँ कश्मीर की नुमाइंदगी करती हूँ वहाँ पे हर साल सही 2003 से या 4 से जा रही हूँ लोक विरसा तो इन्होंने मुझे देखा था 2011 में अच्छा 2011 में आपको महसूस हुआ बानो के कोई देख रहा है नहीं अच्छा ये शादी की तस्वीरें माशाल्लाह ये पीछे नजर आ रही हैं और बड़ा खूबसूरत बानो दुल्हन बड़ी प्यारी लग रही हैं बड़ी खूबसूरत ड्रेसिंग है वकास ने भी बड़ा ट्रेडिशनल माशाल्लाह ये बहुत खूबसूरत जबरदस्त और खूबसूरत अंदाज से वकास मियां माशाल्लाह आप तो दूल्हे बहुत खूबसूरत लगते हैं आप एक्सपेरिमेंट करते रहे ये माशाल्लाह बानो फर्स्ट एक्सपेरिमेंट था हमारा लेकिन माशाल्लाह ये बानो का मेकअप और फिर ड्रेसिंग माशाल्लाह बहुत प्यारा जोड़ा लग रहा है अल्लाह बरकतें दे अल्लाह आपको हर साल बरकतें अता करे हर दिन बरकत हर साल की बुकिंग होती है ना पूरे साल के लिए बरकतें अच्छा अच्छा मतलब पूरा साल बरकतों में गुजरे गुजरे पूरा साल गुजरे वकास बरकत इलियास बरकत फवाद बरकत हाँ न्याज बरकत तुस मामे हो तुस ते ना रखसो हम तो खुशी से रखेंगे रखसो लाजमी गाले हम तो चाव से रखेंगे कश्मीर की बेटी है तो हमारी भी तो बेटी हो ही नहीं यार कैसी बात है शाबाश जिंदाबाद यार बहुत अच्छे कितने कोड़े दिले ना इस गाल की नहीं कोड़े दिले से नहीं तुम हो तुम बदनीयत तो हो इस वक्त I am very clear from the core of my heart, like a diamond. बानो आ मुबारक दीती तुसा आवा दीती है ना वहाँ अच्छा मैं भी तेरी आँख है तू 100 रुपया काट के देने तो दा के तकलीफ है फुल देने ना पैसे तो लफाफा आवा फुल आप ली जाएगी होने कुड़ियाँ दे सलामी दे ना हाँ देसा ना मासी और तो सा बेजुत है ना एक ते ए पेटा मेरा 100 रुपया आके बैठा है आज मैं कहन के झुलसा तेरे को 100 रुपया और मैं कुड़ियाँ सलामी देनी है तो कितने 100 रुपये वो जैसे पैर रख के खलता रहे ये आपकी सोच है तुम्हारे पैसे तो नहीं थे आप आपकी सोच है ये जो अवामी बैंक है ना इसमें एक दफा जो रकम जमा हो गई आप यकीन करो इस अवामी बैंक से वो दोबारा नहीं निकलती अब आन सुई ते फाड़ो सा गुलशार साहब इस ते बंदा फखर नहीं करदा शर्मिंदगी महसूस करदा इस किस्म दा बैंक है इन्ने वाले भी नहीं पकड़ सकदे नहीं पकड़ सकदे पता एक ही बारी पकड़ सोनी इंशाल्लाह मैं कुछ कीता ही नहीं खुदा दी कसम मेरे हाथ जेड़े गुनाहगार हाथ ये साफ ने बिल्कुल इस तरह साफ ने यकीन करो मैं आज तक रिश्वत नहीं की थी जड़े भी आंदा है मेरे जेब में आप पाके चला जुलता है तो मेरे हाथ से साफ होए सही नहीं बहुत अच्छा बड़ा लॉजिकल मुबारक दें हां मुबारक होवे अपना सिस्टर यकीन कर तू संदुआ को कोई भी प्रॉब्लम होवे मैं इस इलाके का बादशाह हूं ऐसे जो बादशाह हूं फौरन मुको वकास टेलीफोन करना सिस्टर तू भी कर ले ठीक है एक अदृष्ट मेरे से भी टोन छोड़ो कुछ नहीं पैसे कितने बगैर ये काम नहीं करता वकास इनको फोन जरूर कीजिएगा लेकिन इनसे कोई रابطہ मत कीजिएगा खुदा के लिए आज इनका ज्यादातर ताल्लुक उनके साथ होता है अड्डे शड्डो के और ये पत्ते ताश ये इस पे एक बार ना करना है इनसे पूरे पाकिस्तान को इस जैसे लोगों ने पूरी दुनिया को जो है ना खचड़ मचड़ में डाला हुआ
आप दोनों को मैं ये कहूँगा कि फ़ोन कीजिएगा, रब्ता भी कीजिएगा, लेकिन ये शो का इजी लोट मांगते हैं, उससे ज़रा थोड़ा सा आपने इज्तनाब करना है। दोनों आए हुए हैं, मेहर और जायद की भी मुलाकात है, जिमी की भी है माशाल्लाह। मैंने पिछले दिनों जब बात की बानो से, मैंने कहा एक प्रोग्राम है, तो उन्होंने, मैंने कहा जी ऑर्केस्ट्रा में कौन लोग हैं, तो उन्होंने कहा जायद भाई हैं। जायद भाई हमें समझते हैं, बड़ी बात है। और एक दफ़ा मैंने वलीद, एक सिंगर थे, उनको कहा, मैंने कहा आपने करना है ऑर्केस्ट्रा में कौन होगा, उन्होंने किसी और का नाम लिया। मैंने कहा जायद भाई का नाम क्यों नहीं लिया, उन्होंने कहा वो सिर्फ ख्वातीन को समझते हैं, हमें नहीं समझते हैं। तो ख्वातीन पेचीदा होती हैं बहुत। जायद भाई थैंक यू वेरी मच। गाना डेडिकेट करेंगे दोनों की खूबसूरत जिंदगी के लिए, जिंदगी है या किसी का इंतजार। फिल्म का नाम है जी सलमा, साल है 1960, आवाज मैडम नूरजहां, डायरेक्टर्स फिल्म के थे रशीद अत्रे, और जो सितारे थे अलाउद्दीन साहब, बहार बेगम, यास्मीन साहिबा और एजाज दुरानी। फिल्म के डायरेक्टर वो इश्फाक अहमद, रशीद अत्रे मौसीकार। हाँ जी, वो डायरेक्टर म्यूजिक के थे, म्यूजिक डायरेक्टर रशीद अत्रे, फिल्म डायरेक्टर इश्तियाक अहमद साहब। जिंदगी है या किसी का इंतजार।
Congratulations. बेहतरीन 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 एंड सुपर डुपर जिंदगी है या किसी का इंतजार। एक छोटा सा ब्रेक है जी, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, कहीं पर मत जाइए, आप देख रहे हैं के2 शो आरिफ काजी के साथ। हजरात के2 शो आरिफ काजी के साथ में आपको एक दफा फिर हम वेलकम कहते हैं जी, खुश आमदीद कहते हैं। मेहमान हमारी कब की आ चुकी हैं और फिर एक दफा आपको बता दूं कि अभी अभी नई नई ताज़ा ताज़ा शादी है और खुदा करे मौला करे कि बहारें इनके घर का रुख कर लें और वापस ही ना जाए, फूल इतने बरसें कि दामन तंग पड़ जाए, खुशियां इतनी आए। अच्छा यार, ये मुंह खोल के आप ना मुझे देखा करें, मुझे अजीब सा फील होता है कि मैं कुछ गलत बोल रहा हूँ। नहीं, ऐसे सांस सांस से लग रहे थे, जैसे सांस नहीं लगी होती है, बिल्कुल इस तरह बोल रहे थे। सांस दुआएं देती है यार। हाँ नहीं, वैसे ही दुआओं वाली सांस लग रही। बानो रहमत हमारे साथ हैं और मोहम्मद वकास हैं। अच्छा बानो, क्वेश्चन आंसर करते हैं जल्दी जल्दी ताकि फिर उसके बाद आपकी सुरीली आवाज में हमने सुनना भी। बिल्कुल सुना है, आप इस्लामाबाद सेटल हो गई हैं? जी जी, इस्लामाबाद में रहते हैं हम लोग। अच्छा जी जी, वकास यहीं पे सेटलमेंट है? हाँ जी, हम लोग इस्लामाबाद में सेटल हैं। तो बानो को अपना मुजफ्फराबाद, वो गलियाँ, वो चौबारा, वो बाबुल का बेड़ा, वो आंगन, वो गलियाँ, वो जो चढ़ाई चढ़ के हम गए थे साथ में थोड़ा बरसात, वो नहर एक गुजर रही है उसके साथ आपका घर, माशा याद नहीं आता? बहुत आती है, बहुत याद आता है, खासकर इनको चूल्हा बहुत याद आता है जब वो सर्दियों में आग जल रही थी, यहाँ पे तो वो है नहीं, तो उसको बड़ा मिस करती हैं यहाँ पे। अच्छा, अब आप मुकम्मल इस्लामाबाद शिफ्ट हो गए हैं, यानी अब इस्लामाबाद में कोई फंक्शन प्रोग्राम है तो बानो हैं? बिल्कुल जी जी, यहीं पे अब इधर ही सेटल है बानो, तो कोई प्रोग्राम हो तो कोई प्रॉब्लम, कोई मसला नहीं। हाँ, आपकी तरफ से इजाजत है? बिल्कुल इजाजत है, मेरे सपोर्ट इनके साथ है। अच्छा सपोर्ट, माशाल्लाह बड़ी बात है यार, बड़ी बात है, माशाल्लाह माशाल्लाह। तो आप, मैं तो बड़ा खुश हुआ हूँ कि देखें इतना ऐसा ऐसा खावन हर नरगस को मिलना चाहिए। किसको? मैं ये भी एक नरगिस, मैंने फूल के हिसाब से कहा ना। अच्छा अच्छा, अच्छा मिलना चाहिए। हाल ठीक है, हालांकि नरगिस के इलाकों में बहुत फिरे, बहुत गलियों में इसने खाक छानी है उधर। हमारी ड्यूटी होती है अपना साबी साहब, तुसी ते पीले शीले लिख के दियो, लेकिन असली ड्यूटी होती है, हमने हर पास नजर रखनी होती है। यस, हमारे कानून की तरफ आंख उंगली मत करो। हां, अपने आप में रहो, अपने कलम में रहो, अपने पीले वो कागज में रहो। हां जी, हमारे पास उंगली ना करो। आज तू क्या कह रहे हो? बोल रहे हैं हो गया था कि वकास ने आपको रोकना नहीं है सिंगिंग से, या ये वकास का अपना प्यार है या मुआहिदा हुआ है? ये प्यार भी है और ये मेरे फैन भी थे। अच्छा जी, शुरू से ही मैं इनका फैन था, इसमें कोई मुआहिदा नहीं हुआ। मुआहिदा नहीं हुआ था। अच्छा, शुरू से मैं सपोर्ट किया, जब से गा रही थी, जब से हम मिले। इधर एक सवाल है, से हमारी आपस में डिस्कस हुई। मैं एक सवाल है, एक जवाब चाहता हूं, फिर तुम बोल करो जी। मेरे वालिद साहब जो है वो इनको बहुत पसंद करते थे शुरू से ही, माशाल्लाह, और इसलिए उन्होंने रिश्ता दिया। बड़े परेशान थे वो, तो वो कहते थे कि मेरे बाद इसको कौन ऐसा होगा जो इसको संभालेगा, जो इसको आगे तक लेके जाएगा, सपोर्ट करेगा। लेकिन अब बड़े खुश हैं वो, अब खुश हैं, बहुत खुश। अच्छा, कश्मीर से तो भी बड़े रिश्ते आए होंगे आपके लिए? नहीं, कश्मीर मुजफ्फराबाद सुलमिया चिकार इन जगहों से बाग अगर ऐसा होता भी तो नहीं,
कश्मीरी बच्चे के साथ आपने शादी नहीं, नहीं करनी थी। अच्छा, आपने डेरा इस्माइल खान में नहीं नहीं ये भी नहीं सोचा था, ये भी नहीं सोचा, ये भी नहीं सोचा था, बस ये सोचा था कितना क्रिएट कर रहे हो उनके दरमियान दिलों को वो कर रहे हो ताकि घर जाके उनसे पूछें कि आपने यूं और यूं इतने फपकुटनी वाले काम ना करो अपना बानो। बस ये सोचा था कि ये सोचा था जो नसीब में हुआ नसीब में हुआ जी। 10 लाख आपके फैन होंगे, एक वकास ही क्यों पसंद की था जरा इससे जरा दसो। वकास 10 लाख में एक अलग हीरा था जी जी। नहीं जो बानो को पूछा नहीं तुम को नहीं पूछा, मैं बानो दी अम्मी हूं बस मैं जवाब चाह यार मैं आपको तुम लोगों की वजह से कानून सारा गड़बड़ जी बताएं बानो। मेरे अब्बू है ना जो वो कहते हैं वकास को ये हीरा है माशाल्लाह। अच्छा वकास बड़ी बड़ा खर्चा किया बड़े, एक मुझे मेहंदी वाला ड्रेस अलग लग रहा है, वलीमे का अलग लग रहा है, फिर इसमें बारात का अलग है, तो आपने दिल खोल के डॉलरों में मेरे ख्याल में ये सारा कुछ, ये सब कुछ जो है मैनेज किया है। वकास भी थे साथ और हमारे पीटीवी के पीटीवी होम के डायरेक्टर प्रोड्यूसर है खुरम लतीफी साहब। अच्छा, तो उन्होंने और एक और मेकअप आर्टिस्ट अजहर। अच्छा, उन्होंने ये सब कुछ अरेंज किया है। अच्छा। और मेरा मेकअप और ज्वेलरी और ये ड्रेस वकास का मेरा सब कुछ उन्होंने मैनेज किया है। ये आपको मैरून बहुत सूट कर रहा है माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत बड़ा प्यारा जोड़ा है ये, अल्लाह करे ये सलामत रहे। वकास आप खुद भी गाते हैं? नहीं सर, मैं सीखेंगे नहीं, मैं इनको सपोर्ट कर रहा हूँ और जहाँ तक हो सके मेरी कोशिश है कि इनको मतलब सपोर्ट करूँ और एक बुलंदी वाले मकाम पे लेके जाऊँ। मजीद बुलंदी और कितनी चाहिए, मतलब माशाल्लाह इतना नाम है बानो का दुनिया में, आपको पता है कि मतलब जितना भी नाम है वो कम है, इंसान की कोशिश होती है कि सीखता जाए और ऊपर चलता जाए आगे। अच्छा, कहीं आपने बानो से इस वजह से शादी तो नहीं की कि बानो एक बहुत बड़ा नाम है इस वजह से? नहीं नहीं, बिल्कुल इस वजह से नहीं थी। अच्छा, ये एक दिली लगाव होता है। अच्छा, जो इनसे हुआ और बस। कोई और फीमेल सिंगर आपको नहीं पसंद आई? नहीं नहीं बिल्कुल नहीं। अब एक सवाल मैं कर सां जी, करो ना। निके को लो ए दास के कहानी से सुनाई है पूरी पसंद की थी, ए दास को तो पसंद की थी, करे ले हमें पसंद की थी या कोई लड़ाई मार कुटाई होने तो बात करे जल के पका है रिश्ता? ये कुछ मुश्किल सवाल है। शक शक होगा यानी घर की तरफ से प्रॉब्लम होगा? शक शक बस के ये मुश्किल सवाल है। ऐसे कि मतलब सर जब घर वालों को मैंने बताया था उनकी मतलब पहले यही सवाल था मुझसे कि मतलब ये खान छोड़ के आप पूरा केपीके छोड़ के इस्लामाबाद छोड़ के पाकिस्तान छोड़ के कश्मीर में जाके आपने रिश्ता सेलेक्ट किया? सही। तो फिर ये था कि मुश्किल थी लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि सारी वो दूर हो गई। दूर हो गई हाँ। अच्छा बानो, आप सेम आपकी आपके वालिद साहब अल्लाह पाक उनको सेहत दे जिंदगी दे, उनका तो आपके साथ दोस्ती भी है प्यार भी है बाप भी है वो माँ भी है आपकी, सारे रिश्ते हैं आपके उनके साथ, आपको खानदान की साइड से कुछ ऐसा नहीं हुआ कि कुरजुली है डीआई खान भी खुद कितने दूर जुलसी? किसी ने कुछ नहीं कहा क्योंकि जब मैंने पहले इजहार ही नहीं किया, मैं आपको सच्ची बात बताऊं अपने वालिद साहब के आगे भी इजहार नहीं किया, तो इन्होंने ही खुद डीलिंग की है उनके साथ बात की है तो कुछ अरसा और उसके बाद रिश्ता आया है, मेरे अबू ने दे दिया, मुझसे पूछा कि तुम्हें रिश्ता कबूल है, मैंने कहा फिर इनके अबू ने मुझे पहले भी देखा हुआ था। हाँ। मतलब हम मेले में जब भी आते हैं हमारी मुलाकात होती है, ये मेला कितनी खूबसूरत जगह है। हाँ। ये मेला जब से लोग मिल जाते हैं, काफी लोग मिले, काफी लोग मिले आप मेले में नहीं आप ज्यारतों पे जाते हैं वहाँ पर दुआ होती है, वहाँ पे तो इन जुड़े हुए मतलब चीजों के लिए तो कोई नहीं जाता ना, ज्यारतों पे तो आप जिस काम के लिए जाते ड्यूटी होती है ना अपना डीपी साहब ड्यूटी होती है, उधर कोई जेबें तो नहीं काटता है यार। अच्छा बानो, तो फिर जिस टाइम सिलसिला हो गया जंज को किस तरह गई आसी, मतलब डोली किस तरह इन्होंने खड़ी है? डोली होटल तो खड़ी है। अच्छा, ते के उसी तरह डोली बीच बैठे आसी? नहीं डोली भी ना बैठे, कारा में बैठे। हाँ, कारा बीच बैठे। अल्लाह जी, डोली भी क्यों नहीं बैठे? डोली ना बैठे, मेरे बड़ा शौक है डोली बीच बैठे। ओ दो कदम दर रास्ता चीड़ा करने जा भी शौक है। मैं नहीं कहता था, मैंने आई हैव टोल्ड यू लॉट ऑफ द टाइम दैट शी इज नॉट वेल फ्रॉम
मतलब मुझे डीपी आते हुए शर्म महसूस हो रही। मतलब उम्र देखो, अपनी एज, अपने जेंडर देखो तुम, और तुम कह रहे हो मैं डोली में बैठना चाहता हूँ। यार कोर्ट में ये कानून ही नहीं पास। दुल्हने डोली में बैठी हुई अच्छी लगती है, मैं ये कह रहा हूँ। तुम कह रहे थे मैं बैठना चाहता हूँ। यार मेरे मुंह से अगर एक चीज निकल गई मैं माफी चाहता हूं। इसी तरह दिल की बात ऐसे ही आती है ना, तेरे मुंह तो ते भी निकला है तसा नाल मरून कलर बड़ा सोना लगता है। बानो जी जुबान बोल दे, मतलब पहाड़ी भी बोल दे, इनको भी बोल दे, गोजरी भी बोल दे, समझ आती है? आती है, बिल्कुल आती है। मैं भी थोड़ी थोड़ी इनको इनके साथ बोलता हूँ। अच्छा, हाँ जी। अच्छा, कोई इस तरह करें वकास के आप सराइकी में इनकी नज़र कोई खूबसूरत सा दौड़ा माया शेर कुछ इनके हम सुनना चाहते हैं। बिल्कुल नहीं आता। यार आप तो इंतहाई जो है ठीक है रोमांटिक हो। अच्छा यार आपने कोई इनके, अच्छा आपने इजहार कैसे किया था? चले सराइकी में कर दें, किस तरह आपने इनको, किस तरह कहा था कि आप मुझे अच्छी लगती है? सराइकी में ये अच्छा, ए मैं को मिले न मेले दे विच। हां ते मैं ना को 2012-13 चाखा के मैं एक गल करने तो नल, ते ओ गल मैं नहीं कीती। 2014 ना मेला है ए आके मिलन तो सकेर गल करनी मैंने, ते मैं के नहीं हाल ना दसा। ओ इजालमो इतना टाइम ला लेते। अच्छा मतलब दारी आनंद मेला होंदा हले पहले दिवार, मतलब दूजे को तीजे मैं दस चढ़ाई, मैं के नहायत पसंद करे ना तो शादी करने दे। रहे किस तरह है अल्फाज के, अल्फाज के उस टाइम तो हम उर्दू बोलते थे वहाँ पे। अच्छा, किस तरह चले वो क्या? तो मतलब मैंने इनको कहा था मैं आपको पसंद करता हूँ और आपसे शादी करना चाहता हूँ, आपका क्या इरादा है? तो उस दिन मैंने ब्लैक सूट पहना हुआ था, फिर इन्होंने मुझे जवाब नहीं दिया, मुझे खामोश हो गई। हाँ फिर चले गए, बिल्कुल चले गए। ये स्टेज पे थी तो फिर मैं करीब जाके खड़ा हो गया काफी देर बाद जाके, तो इन्होंने वहाँ खड़े मतलब जब गा रही थी गाने के बाद इन्होंने दोबारा गाना स्टार्ट किया, काला जोड़ा पास साड़ी फिर मैच थे। वाह उधर ही से माशाल्लाह। अच्छा वेरी गुड वेरी गुड। नहीं नहीं मुझे जवाब मिल गया था माशाल्लाह। दिल तो मोम होता है, दिल तो मोम होता है। मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब नमा, कुछ भी नहीं बाकी बचा यार। मैंने ये एक बोल बोला है, मैं आप लोगों से बात नहीं कर रहा यार। कौन लोग हैं आप यार? मतलब ये हमारे कांस्टेबल SHO साहब बड़े सीनियर अफसर। देखो सिफर से आया हूँ, सिफर से। और सिफर ही हो? नहीं दो भोले। अच्छा तरक्की की है। फाजिल हजरात, मैडम नूरजहां की खूबसूरत गजल बानो की खूबसूरत आवाज में सुनेंगे। मैडम नूरजहां को जिस तरीके से बानो गाती हैं, मेहर को डेडिकेट कर दो। किधर से किधर किधर ये क्या? ऐसे ही बस आ गई है, दिल की आवाज थी, मैंने बोल दिया। कहते हैं दिल पे बोझ नहीं रहना चाहिए। बिल्कुल। मेहर मेरी बहुत अच्छी दोस्त है। अच्छा। और हमने PTV होम पे आज से 2-3 साल पहले एक शो था, म्यूजिक सीरीज थी सतरंगिया, खुर्रम लतीफी साहब का शो होता है, तो उसमें मैंने और महर ने एक सॉन्ग किया था, सहेलियों का सॉन्ग था, पंजाबी सॉन्ग था। अच्छा। सहेलियों का था। क्या तो वो भी आज हम थोड़ा सा सहेलियों का सॉन्ग। अच्छा यार ये सहेलियों पे आप क्यों इतने गुलाबी हो? और भी कुछ बताएं ना महर के बारे में। नहीं महर बहुत अच्छी है। अच्छा, बहुत रियली। उसमें जो एक्टिंग थी वो बड़ी जबरदस्त थी इन दोनों की, वो काबिल हमने एक्टिंग की थी। अच्छा महर ने जी जी स्टोरी भी बताओ ना, वो उल्टी हो गई है। लव स्टोरी थी यार, हम सहेलियां दी नहीं, उसे बारूद फट गया है। लव स्टोरी भी सहेलियों के बीच में तो यही होता है ना। अच्छा जी मैं बानो प्लीज मुझसे पहली सी मोहब्बत ये आपने डेडिकेट करना है वकास को भी और मेहर को भी। अब उन्होंने कह दिया यार उनको मत डेडिकेट करो, महबूब की जगह गुलशाद पा छोड़ो। मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे गुलशाद न मांग। आप वकास को काइंडली डेडिकेट मत करें क्योंकि अभी तो मोहब्बत शुरू हुई है, ये तो खत्म होने के बाद गाया जाता है। मुझसे पहली सी मोहब्बत
जबरदस्त मजा आ गया। क्या यादें सामने आ गई, क्या मंजर याद आ गए। वकास एक 10 रुपए हैं तुम्हारी जेब में? जी है। जरा निकी को जरा देना, फिर बाद में मैं तेरे नाल हिसाब करके। खवातीन हजरात, मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब न मांग। जिस अंदाज से बानो ने गाया, यकीन कीजिए कि बहुत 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 सुरूर आया, यादों में चले गए। और बानो के लिए दिल से क्लैप। सदा सुखी रहे, और ये आवाज हमेशा इसी तरीके से कश्मीर के ये जो बुलंद बांग पहाड़ों के बीच में सुरीले झरने हैं उनकी तरह हमेशा गुनगुनाती रहे, गुनगुनाती रहे। कश्मीर और पाकिस्तान को लाल के इनके। वादी नजरात, छोटी सी ब्रेक है, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। ब्रेक। रात एक दफा फिर आपको हम कहते हैं जी खुश आमदीद। आप देख रहे हैं के2 शो आरिफ काजी के साथ, और आखिरी आखिरी लम्हात हैं। हमारे साथ बानो बैठी हुई हैं, और बानो ने जिस खूबसूरत अंदाज से वो गीत गाया, वो उसकी अभी तक महसूस हो रही है। मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब न मांग। मैं ये समझा था कि तू है तो रुखसाना का गम क्या है। रुखसाना कौन है? रुखसाना नीलम से पहले आई थी, उसके बाद पड़ोसन थी उसकी शमा। अच्छा। उसने कुछ अच्छा नहीं किया। अच्छा। और इन दोनों का शैला और इनका आपस में जो था ना, ये मेरे अगेंस्ट थी। अगेंस्ट था। आप इसी तरीके से सारी जिंदगी आपकी गुजर जाएगी, और आपकी जिंदगी में बाहर नाम की नहीं आएगी, ये जहन में रखिएगा। आपके जहन में फतूर है, जब तक ये खत्म नहीं होगा तो ऐसी बहुत सारी शमाएं आएंगी जाएंगी। आपके पास किसी ने नहीं ठहरना, वकास बन जाइए ताकि आपकी सिमत एक ही साइड पे हो, तो कोई बानो आपकी जिंदगी में आके जिंदगी के। मैं वकास बनने का ऐलान करते। वकास भाई ये बताए, उधर स्टाल कितने में मिल जाता है बंदे को? आपको तो मेरे ख्याल में स्टॉल नहीं देंगे वो लोग। यार क्यों इस सोच के साथ नहीं देते हैं? नहीं नहीं नहीं, नहीं। आपको नहीं देंगे क्योंकि आपकी नीयत ही ठीक नहीं है। नहीं, मकसद है मेरा एक। ये मकसद इस तरह नहीं पूरा होगा। वो मासी मकफीदन शायद कोई मदद करें आपकी तो करें। नहीं वो तो लूला लंगड़ा सा रिश्ता आपके लिए मिल जाए। अगर लूला लंगड़ा देख भी लिया तो हफ्ते से ज्यादा चलने भी नहीं देगी। नहीं नहीं, अब तेरे या नहीं देता किसी बेचारे कौन देती। अब बोलो। बानो ने और मेहर ने एक सहेली का आइटम गाया था, बड़ा आपने ब्रेक में भी जिक्र किया, तो क्या ख्याल है थोड़ी सी उसकी परफॉर्मेंस हो जाए यहाँ पे? हाँ, तो मैं ये चाहूंगा कि यहाँ पे आप आ जाएं, आप भी आ जाएं, मेहर और बानो भी हैं। ये माइक मेरे पास एक है, और आप तीनों सहेलियां मिलके परफॉर्म करें। कौन तीसरी? कौन? आप तीनों बस इधर ही जी। चुप रहती जे पूछिए ते कुछ नहीं केंद्र।
थैंक यू जबरदस्त बहुत ही प्यारी कॉम्पोजिशन थी खुरम सर की और जी जी. क्या नाम है इसमें एक स्टोरी थी बकायदा माशाल्लाह उसमें ये स्टोरी है कि मैं अपना एक इमेजिनरी शहजादे को इमेजिन कर रही हूँ और अच्छा. इसको पता चल जाता है और ये मुझे कहती है बताओ क्या हुआ है तुम्हें और मैं इसको पूरे गाने में नहीं बताऊंगी यार शहजादे का जिक्र हो रहा है कूड़े का जिक्र नहीं हो रहा शहजादे की बात यार तो मैंने क्या कहा मैं तो उनको कह रहा हूँ अपना हमारी कश्मीर की जो कोयल है उन्हें कह रहा हूँ कि शी इज वेरी नॉटी उन्हें तंग कर रही थी कि दस दिन की हो यार तो वो नहीं छुपा रही थी बताना नहीं है प्लीज किसका नहीं बताना है कौन वैसे ही उनकी अपनी पर्सनल लाइफ है तुम्हें इससे क्या लेना देना मैं एक साफी हूँ मैं स्टार्स पे लिखता हूँ आर्टिस्ट क्या कोई बात तो नहीं है वैसे ही ख्यालों की बात हो यार पोज आप इस तरह सनी देओल वाले बना रहे हैं मुझे समझ नहीं आ रही यार मैं शान के क्यों ना बनाऊं उसमें क्या ऐसा क्या शान की आप ना उस छवि तक भी नहीं पहुंच सकते नहीं छोड़ तुम मेरे ऊपर तजिए ना करो वेल डन बहुत मेहर रियली पता लग गया की होया जी बस तुम इतना जो मुस्कुरा रहे हो क्या राम है जिसको छुपा रहे हो तो चले खैर आंखों आंखों से अच्छा बानो आगे फ्यूचर में क्या प्लान्स क्या हैं कहीं जाना है बाहर सेटलमेंट है इधर ही रहना है बस आ गए ना इस्लामाबाद और किधर भेज रहे हो इधर से आ गए अभी अभी तो कश्मीर से आए साल लेने दो एक साल मैं बात कर रहा हूं बच्चों को स्कूल में दाखिल करें अच्छी एजुकेशन हासिल कर ले पंजवी के बाद फिर कहीं भी जाने जाएं बच्चों की पंजवी कर ले ना वकास क्या प्लान है रहेंगे जॉब इधर ही रहेगी इंशाल्लाह सब कुछ इधर ही होगा इधर ही सेटलमेंट है और ये इस्लामाबाद में रहेंगे किसी दिन किसी मेले में कोई और बानो की आवाज आपको अच्छी लगी तो फिर क्या होगा ये मखफीदन टू है शी इज मखफीदन ही इज मखफीदन टू और ये आपको ऐसे ऐसे ही मशवरे देगा जिससे नहीं, नहीं, मैं एक सवाल पूछ रहा हूँ आप उनको बहका रहे हैं नहीं नहीं मैं पूछ रहा हूँ जी वकास असल में जो सच्ची मोहब्बत होती है वो पहली और आखिरी होती है अच्छा अगर सच्ची ना होती तो फिर शायद एक के बाद दूसरी के बाद आपने वफा की राहें बदलनी तो नहीं है वकास आज इधर ये सबके सामने बता दें बदलेंगे तो नहीं आप अहद कर लें अहद करें आप हाँ जी और अगर इनकी झलक किसी और में मिल गई आपको नहीं नहीं अगर सच्ची मोहब्बत है तो ये झलक किसी और में कभी नजर नहीं आएगी वकास हो झूठी मोहब्बत क्यों होती हो झूठी वही होती है जैसे आपके साफी भाई तालियां बजावा तालियां बजावा आर आदमी तो ना चूटा समझ दे तू क्यों अपना ये पी ले तू चट्टा तक क्यों नहीं होने हाँ तुम्हारे पास तो लोग अपनी अमानतें रखवाते हैं अल्लाह के फजल से अमानतदार खुदा दी कसम आप मेरे साफ आज तक रिश्वत अच्छा, नहीं दी तो वकास फिर आपके जहन में यही है इंशाल्लाह आपने लेके चलना है सफर को जी इंशाल्लाह बस अंकल ने भी इसी भरोसे पे मुझे मतलब बानो दिए हैं कि मतलब आप इसको आगे लेके चलें सही और अंकल की सपोर्ट भी थी और बानो की मतलब और इंशाल्लाह अपनी मेरी यही ख्वाहिश मोहब्बत आपको थी या बानो को दोनों को मोहब्बत वन साइड का भी नहीं होती रिडिक्युलस यू आर आस्किंग रिडिक्युलस क्वेश्चंस मतलब कि यार उनको भी थी ये तो दो दिलों के संगम में मेल है ये तो शरारे जब दोनों तरफ से फूटते हैं तो बस ये क्या किया शरारे फूटे हैं ये तो दो तरफ से होता है चाहत एक तरफ की बात नहीं है लव इज लाइक ये ब्रिजिंग होती है दो तरफों से पुल है ये इस तरह तो नहीं है कि जो मतलब पुल आप बना रहे हैं ना ये नाला लई वाला पुल है चलो है तो सही ना पावे नाला लई हो अच्छा पिंडी में भी लोग मोहब्बत तो करते हैं ना ये पोशीदा मोहब्बत है हाँ देखिए सही कुलचे खाए हैं आपने कश्मीर के जी कुलचे खाए हैं अच्छा और मकई की रोटी खाई है सरसों का साग भी खाया वहाँ पे और इनके एक और साग आता है कड़म बोलते हैं उसको कड़म का साग हाँ जी वो बहुत अच्छा लगा मुझे जबरदस्त अच्छा कड़म लस्सी भी पा के खुद ही बनाती हैं आपके लिए खाना वगैरह जी कुकिंग बहुत अच्छी कर लेती माशाल्लाह अच्छा ये जस्ट सिंगर नहीं है माशाल्लाह ये कुकिंग भी बहुत बेस्ट कर लेती हैं हर किस्म की बर्तन वगैरह कौन धोता है फिर बाद बस हाउस वाइफ भी आप इनको कह दें और मल्टी टैलेंटेड है ये अच्छा एक सिंगर तो बहुत अच्छी है एक वाइफ कैसी पाई आपने जिंदगी का हम सफर कैसा देखा इसमें माशाल्लाह बहुत अच्छी हैं बहुत समझदार हैं मतलब जैसे अपने माँ बाप को सास ससुर को वैसे समझना सबके साथ वैसे ही चलना कोई मतलब इसमें अकड़ या गरूर जिस तरह होता है बड़े आर्टिस्टों में तो वो चीज़ इस पे बिल्कुल नहीं सही अच्छा बानो तुसा ने के देखे वकास एक हस्बैंड दी सूरत दी तुसा किस तरह नजर आए इनके जिम्मेदार हैं गैर जिम्मेदार हैं के इना देखे सुने ये बहुत अच्छे
अच्छा और सब तो बड़ी गल है ना कि ओपन माइंडेड हैं अच्छा और दूसरी गल ये कि सपोर्ट कर दें और मैं तो ना कुछ शहजादा आती हैं हीरा आती हैं अच्छा नायाब कितना अरसा हो गया शादी का तकरीबन तकरीबन इससे भी तारीख को दो महीने दो महीने होने दो महीने होने अच्छा दो महीने इस तक पता नहीं चलता ना आप तंदाते इस तरीके ना लेकिन तुष्य की दूसरे काफी टाइम दे शहर दे किड़ी है ना दी वो गाले जड़ी तुष्य बहुत चंगी लगती है जितना भी गुस्सा हो ना जितना भी गुस्सा हो लेकिन फेस तो बिल्कुल नहीं आंदे नहीं आते पहले 6 महीने नहीं होता नहीं नहीं बिल्कुल इस तरह नहीं काफी अरसा हो गया है एक ही दूसरे को जानने है कॉम्प्रोमाइज बहुत है असल में अच्छा कॉम्प्रोमाइज बिल्कुल कॉम्प्रोमाइज गुस्सा नहीं करते ये चंगी लगती है कि ये बर्दाश्त है ना भाई बहुत ज्यादा बर्दाश्त है हम दर्द एहसास और बहुत एहसास पैड़ी गल कीड़ी है जेडी तुसा नहीं चंगी लगती कोई भी नहीं ऐसी कोई भी नहीं वकास सेम क्वेश्चन है कीड़ी कौन सी ऐसी बात है जो बानो की आपको बहुत अच्छी लगती है इनमें ये आदत अच्छी है कि अगर ये अपने तरफ से कोई मतलब कभी ऊंचा बोल भी जाती हैं तो फिर थोड़ी देर बाद इनका एहसास होता है आके काफी एक्सक्यूज करती हैं सॉरी करती हैं मैं गलती हो गई मुझसे हां गलती हो गई शाबाश अच्छा कोई गलती दोनों की ना हो फिर भी कौन पहल करता है दोनों कर लेते हैं शादी तो पहले ये गाना तुमने इसको गाया सोना न चांदी न कोई महल जाने मन तुझको मैं दे सकूंगा फिर भी ये वादा है बस हो गया पूरा जी बड़ी सी रिश्वत छोटा सा घर तुझको दूंगा हो जी जी सुना हुआ है अच्छा ये क्वेश्चन नहीं था ये खुद गा रहे थे अच्छा ये बताएं वकास के एज अ फादर कैसे हैं ये मतलब फादर इनके मैं सॉरी गलत हो गया इनके इनके वालिद जो एज अ फादर ठीक है मैं मतलब भूल गया था टाइम अभी थोड़ा हुआ अच्छा वो वालिद बताएं वालिद साहब जो है इनके इनके साथ जो है हाँ इनके वालिद साहब बहुत अच्छे हैं अच्छा और उनके साथ मेरी मतलब ऐसी अंडरस्टैंडिंग है कि हम दोस्तों की तरह हैं वो प्यार भी बहुत करते हैं उनको मैं जानता हूं वो बेटों से ज्यादा मुझे प्यार करते हैं हां नहीं वो बहुत एक हम्बल शख्सियत हैं और बड़ा बड़ी बड़ी केयर करने वाले जाते जाते बानो से हम कुछ और सुनना चाह रहे थे बानो क्या सुनाएंगी आपकी फरमाइश आप सुनाए माशाल्लाह आप क्या सुनना चाहते हैं कोई मेहदी साहब का कोई गीत सुना दीजिए मैडम नूर जहां का सुना दीजिए रूना लैला का सुना दीजिए जो आपको लगे अच्छा मैं आपको एक गजल सुनाती हूँ मेहदी हसन साहब की है दुनिया किसी के प्यार में जन्नत से कम नहीं आए हाय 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 दुनिया किसी के प्यार में जन्नत से कम नहीं आए हाय बहुत खूबसूरत गाया मेहदी साहब ने जनाब ख्वातीन हजरात ये सुनते हैं फिर वापस आते हैं Bye.
ट्रेमेंडस जबरदस्त जबरदस्त और ये जो फूल का एक खूबसूरत यानी ये मैं देख के मुझे बड़ी खुशी हुई थैंक यू मेहर थैंक यू यू आर वेरी मच सपोर्टिंग यार आइडिया भी किसी का होता है तो तुम पर्दा नहीं रख सकते यही तो मैं कहता हूँ अब वो तुमके दिल में आ जाएगा कि ये ख्याल वकास को क्यों नहीं आया उसे क्यों आया यार तुम तीलियां मत फेंको एक शेर भी इसमें कमाल का था कौन सा दुनिया किसी के प्यार में पैसों से कम नहीं कमाल का शेर है कमाल का एक बार पांच एक मिनट के लिए फोत हो सकते हैं वैसे ही मैं वाइंड अप कर जिस तरह कानून फौत हो गया फिर तो तुसाने मसले हो वैसे अच्छा जी ख्वातीन हज़रात बहुत खूबसूरत टाइम बहुत कम है जाते जाते मेहर को मैं एक लाइन अगर ये सुना दें अकेले ना जाना हमें छोड़कर वैसे ही सुनना चाह रहा हूँ काफी देर से मेहर बैठी हुई है पूरा गाना पूरा मैं पूरा एंजॉय कर रही हूँ इतनी प्यारी आवाज करते हैं वकास मियां आपको कि आपने अकेले नहीं जाना हमारी बानो को छोड़ ये याद रखिएगा और ये बानो सिर्फ इनके अब्बू की बेटी नहीं है जी जी ये बानो हम सब की बेटी है बिल्कुल ऐसे ही है नो डाउट फिर हमने फिर नाराज हो जाना है आपसे ठीक है तो इधर ही खड़े खड़े आप डेडिकेट कर देंगे जनाब मेहर तो फिर उसके बाद मैं जल्दी से वाइंड अप कर दूंगा और मजा आ गया हमने अपना काम कर दिखाया अब आगे वकास ने अपना काम करना है कि उसने इन लफ्जों का भरम रखना है थैंक यू वेरी मच फॉर नथिंग बहुत शुक्रिया आपका एंड मासी मकफीदन थैंक यू साफी भाई बस ठीक है थैंक यू जायद भाई थैंक यू जिमी थैंक यू एंड वकास थैंक यू वेरी मच वेलकम सर एंड बानो बानो थैंक यू हम आपकी बहुत शुक्रिया दुआएं देते हैं कि अल्लाह पाक की जिंदगी बहुत अच्छी कर दे नो डाउट मेहर ने जो ट्रिब्यूट दिया है और ये दिल से दुआ दी है मेहर ने वकास आपके लिए कि जो इन्होंने कहा है लफ्ज बानों के हैं इजाजत दीजिए ख्वातीन हज़रात इतना खूबसूरत एक सिचुएशन के बाद मैं आपसे इजाजत चाहता हूँ अपनी दुआ में याद रखिएगा जाते जाते पाकिस्तान जिंदाबाद